मॉर्निंग फ्रेंड्स। बहुत दिन पर आज गोटे वीडियो आनी। आज किसी ब्लॉग किसी वीडियो नुह, आज गोटे रेसिपी वीडियो पिला मानकर टिफिन स्नैक्स पाई बहुत भल हम। आप जानते तो स्नैक्स रे पिला माने बहुत मोमो चाउमिन ये सब खाया बहुत पसंद करते। आज मु बनाऊँ चिकेन चीज मोमो। बोनलेस चिकेन नेली ताको ग्राइंडर रे हम ग्राइंडिंग करके ताको किमा तैयारी करबा। अपन चाहिए मार्केट रू किमा नहीं कि एकाथरे डायरेक्ट आसी पारिबे, किंतु मु ताको बोनलेस चिकेन आनी की किमा तैयारी करछि। तापर मु कुछ कैरेट को ग्रेट करके नेइछि, चॉप्ड ओनियन, गार्लिक आ जिंजर सॉरी रसुण आ अदा आउ एठी चिकेन किमा तैयारी करथिली जो सेटा ताको सब पकेइकी एका संगे मिसई दबा। चलतु तक आम सब मिसईकी मिक्स करदबा। आउ आप चाहिए सॉरी चाहिए न मैंने आपण क्वांटिटी अनुसार लुण दे पारे। मुझे किसी संगे लुण आउ पेपर पाउडर ब्लैक पेपर पाउडर पकई पकईकी सब मिक्स करी मिक्स करी भल भाव आप मिक्स करेंगे। कौन जो टिके काठ काठ टाइप रे भल कि चकुर चकुरी आप मिक्स करेंगे। आदि मुझे पिला चीज चिकेन मोमो तैयारी करुच्ची से पिला चीज ऐड कर आपन चाहिए खाली चिकेन मोमो कर ये मुझे चीज ऐड करुच्ची। आदि क्रीमी चीज था बहुत भल होता जेहेतु मो पाखे क्रीमी चीज नाला मुझे स्लाइस वाला चीज पकई से आप जो भी चीज यूज करेंगे चलो। तापर ये आम डो बनवा मोमो डो मुझे नहीं मैदा आपण फैमिली अनुसार केते मेंबर आप से अनुसार ने मोर फैमिली अनुसार मोर ये मैदा नहीं कि ऑयल ऐड कर रिफाइंड ऑयल हो जो ऑयल हो आप ऐड करेंगे। ऐड करके टाइट करके माने बेसी नरम न टे टाइट करके चकुटे। ये मुझे चकुड़ी देखु मुझे ग्राउंडनट ऑयल नहीं आप रिफाइंड ऑयल कि सोयाबीन ऑयल जो भी ऑयल नहीं पारे। ये देखो मुझे चकुड़ी चकुड़ी 30 मिनिट्स कभर करके रखिदे। देखो टाण अच्छी हार्ड अच्छी माने जमी रुटी करते टाइट करेंगे। ये 30 मिनिट्स रेस्ट करने रखीदेली। तापर देखो 30 मिनिट्स पर देखला से टिके नरम हो माने प्रथम जो चकुड़ी थे तार अपेक्षा ये आगे सफ्ट हो सफ्ट हो गला पर आपन छोट छोट गुड़ा करके छोट छोट ये करके माने बेलिकी मोमोर स्टफिंग जो तैयारी करथिले से स्टफिंगटा देकी मोमो तैयारी करेंगे। आ देखो ये मुझे आउ थे टिके चकुड़ी देली चकुड़ला सफ्ट हो गला। तापर ये आम छोट छोट गुड़ा कन्वर्ट करवा। आप देखते कर चाहिए चकुड़े देख छोट छोट ये गुड़ा कली कि मैदा पकईकी छोट छोट जो पूरी साइज आम जो पूरी हुए जमी पूरी साइज आप बेलिवे बेलिकी किसी स्टफिंग देवे। स्टफिंग को देकी आप जो भी सेप दे पारती जो जहाँ भी सेप करेंगे सेटा आपणकर इच्छा अनुसार डिपेंड करे। मुझे करुच्ची मत एत सेप दे आसेनी मुझे फास्ट गोटे दीटा कलापर जा मोर टिके माने बेटर है सेप रे आपन को जमती सेप कर आसे सेमती करिए। ये मत मो पिला माने ये मत हेल्प करुले। मो पिला माने भी ये मोमो सेप करते जो गोल सेपटा मोर पिला मोर बड़ पुओ करची आप मर्जी जो अनुसार करेंगे। तापर ये मो मल्टी कुकर स्टीमरटा यूज कर स्टीमर थी आप जहाँ भी स्टीमर यूज करेंगे। मो पाखे जेहेतु छोट मल्टी कुकरटा थिला मुझे ही स्टीम करुच्ची। प्रथम आप ऑयल ग्रीस करने ग्रीस कर सारापर कहीं ग्रीस कले टे मोमोटा तले चिपकनी ना चिपकी जीव सब उठिला बेले छिंडी जीव। हाँ आ गोटे कथा आपड़ से डोटा बेलिला बेले आप जिते चाहिए पतला कले बेटर हम ना टे मोटा कले भल लगे रुटी टाइप टे
पतला कले स्टीमर रे पानी स्टीम हो गला देखते ये से मोमो गुड़ाक सब टे साइज करके सब रखी तापर साइज कर रखिकी 10 to 15 मिनिट्स ओनली 10 to 15 मिनिट्स रे अपन मोमो रेडी हो। हाँ ये रखी सारिकी टे ऑयल ग्रीस करेंगे मोमो पर कारण ऑयल ग्रीस कले ही आपको मार्केट भाया माने लुक रे मार्केट भाया ही मोमोटा देखा ना आपन सेमती नॉर्मल व्हाइट व्हाइट ही देखा तो से दिन तो किंतु आमर मोमोटा बहुत टेस्टी आ बहुत बास्ना होता माने जिते स्टीम होता ही से बहुत बासिया स्टार्ट हो गला पिला माने पूरा खाइबे बोली पूरा बहुत व्यस्त हो पड़ुले आ बहुत टेस्ट भी बहुत होता देखो 10-15 मिनिट्स रखिए 10-15 मिनिट्स पर मुझे आउ गोटे बैच पकाऊँ मे बी एटा सेकेंड और थर्ड बैच हो पारे तो नेक्स्ट बैच पकईली एमती जेहेतु मो पाखे छोट थिला मोर 3-4टा बैच है 4 बैच रे कली आपण स्टीमर थिले बहुत भल हम बड़ स्टीमर जो मोमो स्टीमर थी जदि बहुत भल हम एका सांगे बहुत हो पार एमती होपर आमर इवनिंग स्नैक्सटा रेडी होगा आपण से मोमो सांगे सूप बनई ग्रीन चटनी टमाटो चटनी सब बनई आपंकर जदि से रेसिपी देखा इंटरेस्ट ताले लिंक दे देछि आपण जाइए देखि पारिबे।